मैं छोटे होते पोस्टर कलर्स यूज करती होती थी और मुझे सालों हो गया मैंने उन्हें हाथ भी नहीं लगाया। आज मुझे अपना कबर्ड साफ करते हुए पुराना आर्ट बॉक्स मिल गया। मैंने खोल के देखा तो पोस्टर कलर्स पड़े हुए थे। फर्स्ट ऑफ ऑल खोलते हुए उनकी लिड इतनी मुश्किल से खुली, सारे अंदर से ड्राई हुए थे और उनमें मोल्ड भी लगी हुई थी। फिर मैंने सब पेंट्स को साफ किया और थोड़ा सा पानी डाल के साइड पे रख दिया कुछ टाइम के लिए। शाम को मैंने उन्हें फिर चेक किया तो वो बिल्कुल ठीक हुए थे। लग रहा था मैंने न्यू लिए हैं। मुझे लगा था वो बिल्कुल खराब हो जाएंगे, लेकिन इतनी खुशी हुई मुझे देख के कि ये बिल्कुल ठीक है। फिर इसी खुशी में मैंने उन पेंट से ये ड्राइंग बना दी।